जी अस्सलाम वालेकुम तमाम दोस्तों वास्ते जी अज बड़ा अच्छा तो खूबसूरत जहा ट्रैक्टर लैके आया मॉडल 2011 480 ट्रैक्टर न्यूलैंड का स्पैशल ट्रैक्टर जी। बाकी मकैनिक का इंजन गया इसका बिल्कुल फिट कंडीशन तुम ट्रैक्टर की खुद चेक करो, पूरा 15 ने ट्रैक्टर है। टायर चालो 0 मीटर मकैनिक का इंजन के इसका बहुत अच्छा ट्रैक्टर है। बाकी टोटल ट्रैक्टर बंद है, इस ट्रैक्टर का डीजल पंप क्लच जोड़ तो ब्रेक श्रेक खुलियाँ, इंजन बंद हिस्सा बंद है। कंडीशन ट्रैक्टर की पूरी 14-15 ने ट्रैक्टर है। मकैनिक बहुत अच्छा। लोकेशन जी है सरगोधे खड़ा। जिस भाई पसंद आता है ट्रैक्टर, कॉन्टैक्ट नंबर स्क्रीन पर शो कर दिता गया, तुम रबता कर सकते हो। बाकी डिमांड की गल की जाए, वो मालिक इस ट्रैक्टर की 14.25 लाख रुपया डिमांड कर रहे हैं जी। मौके पर कमी पेशी होया सी। मॉडल 2011 480 ट्रैक्टर बड़ा VIP का खूबसूरत ट्रैक्टर, जो ट्रैक्टर का शौक रखते हैं 11-12 मॉडल लैन का, और रबता करें जिन्होंने वास्ते अच्छी चीज़ है।